तो दोस्तों आप देख सकते हैं ये इलेक्ट्रिकल केटल, ये स्पेशली ट्रैवल फ्रीक्स के लिए बनाई गई है और ये फोल्डेबल है और ऊपर से इसका मटेरियल सिलिकॉन है। तो ये बहुत ही परफेक्ट प्रोडक्ट रहने वाली है ट्रैवल फ्रीक्स के लिए। मैं आपको दिखा देती हूँ एक बार। ये देखिए दोस्तों, ये से फोल्डेबल, ये ऐसे खुल जाएगी और लेफ्ट साइड से यहाँ से आप प्रेस करेंगे तो फिर से ये क्लोज हो जाएगा। यहाँ से आपको ओपन करने के लिए ऐसे हैंडल दिया गया हुआ है, साथ साथ में स्टार्ट और स्टॉप का बटन, और पीछे आप देख सकते हैं चार्जिंग के लिए एक स्पेस दी गई हुई है। साथ साथ में ये केबल भी आपको अवेलेबल हो जाता है।